अस्सलाम वालेकुम। जी, तो आज हमारे पास पीपीएससी की जानिब से एक और नए कनाल सर्कल की टाइपिंग टेस्ट की डेट आ चुकी है। इस वीडियो के अंदर इंशाल्लाह हम वो देख लेंगे। छोटी सी वीडियो होगी जिसके अंदर हम इंशाल्लाह देख लेंगे कि अब कौन से कनाल सर्कल की टाइपिंग टेस्ट की डेट आ चुकी है। अगर आप चैनल पर पहली दफ़ा जो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली जितनी वीडियोज़ आप तक टाइमली पहुँच सके। और इस वीडियो में हम देख लेंगे कि किस डेट को है और कौन सा आपका सेंटर बना है। जी, तो सबसे पहले आपने जाना है जी पीपीएससी के यहाँ 3 लाइन्स पे क्लिक करना है, स्केड्यूल पे क्लिक करना है और एग्ज़ाम पे जाकर जो बाकी स्टार्ट वाले जो कुछ डेट्स हैं ना तकरीबन ये सारी डेट्स जो पहले वाली ये आई हुई हैं। अभी जो नई डेट आई है वो 12 टू 13 अगस्त तक है। वह जी कनाल सर्कल जो त्रिमू है ना, त्रिमू कनाल सर्कल की टाइपिंग टेस्ट की डेट आ चुकी है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि अब आप लोगों की टाइपिंग टेस्ट की डेट आ चुकी है, तो आप लोगों को कोशिश करनी चाहिए कि अपनी टाइपिंग स्पीड ज़्यादा से ज़्यादा कर देनी चाहिए और आपको अपने लिए बेहतरी के लिए सोचना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें, ज़्यादा से ज़्यादा टाइपिंग करें ताकि आप लोग टाइपिंग को पास कर सकें। ये आपका टाइपिंग टेस्ट का टाइम होगा वो 10 सुबह 10 से शाम 4 तक होगा और ये आपका जो है ये 26 जी है। 26 जी जो कनाल सर्कल है इसका टाइपिंग टेस्ट की डेट आ चुकी है। ये दुआ में याद रखिएगा। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफ़िज़।